सर्दी खांसी से निपटने के लिए प्राकृतिक घरेलू उपचार आप ज़रूर ट्राई कीजिए। नमस्ते फ्रेंड्स, वेलकम टू निशा प्रभु चैनल। आज मैं आपके सामने होम रेमेडी कफ के लिए, कोल्ड कफ के लिए होम रेमेडी शेयर करने वाली हूँ। तो देखते हैं ये रेमेडी कैसे बनाते हैं। यहाँ पे लिया है अजवाइन के पत्ते, अदरक, मिश्री, शहद, सफेद प्याज और ब्लैक पेपर। यहाँ मीडियम साइज अदरक को कूटना है। उसके बाद बाउल में अदरक का रस निकालना है। रस निकालने के बाद उसका सिर्फ ऊपर का पतला पानी ही यूज करना है। नीचे जमा हुआ थिक पानी नहीं यूज करना है। मिक्सर जार में 4 अजवाइन के पत्ते, 1 चॉप किया हुआ सफ़ेद प्याज और 5 ब्लैक पेपर लेना है। इन्हें सूखा ग्राइंड करना है। अब ग्राइंड किए हुए सफ़ेद प्याज, अजवाइन के पत्ते और ब्लैक पेपर के मिक्सचर का रस निकालना है। अब इस रस में अदरक के रस का, जैसे मैंने बताया था, सिर्फ ऊपर का पानी ही डालना है। यहाँ मिश्री को कूटना है। कूटने के बाद ½ टीस्पून मिश्री इस रस में डाल देना है। अब इस रस में 1 टीस्पून शहद डालते हैं। अब इस मिक्सचर को छानने के लिए छन्नी का उपयोग करते हैं। ये लीजिए सर्दी खांसी से निपटने के लिए प्राकृतिक घरेलू उपचार, अदरक अजवाइन पत्ते का काढ़ा। वीडियो पसंद आए तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कीजिए। थैंक यू।